जिंदगी में सबसे ज़्यादा खुश वही लोग रहते हैं जो अकेले रहने की और मौन रहने की कला को सीख लेते हैं। खामोश और मौन रहना भी एक साधना है और सोच समझकर बोलना एक कला है। अकेले रहने की आदत होनी चाहिए क्योंकि कोई हमेशा साथ नहीं रहता। जब हमारे अपने ही हमें खुश नहीं देख पाते तो गैरों से क्या शिकायत करना। कभी कभी एक गलत इंसान की वजह से हमें पूरी दुनिया से ही नफरत हो जाती है। जिंदगी भर दूसरों को खुश रखते रखते मेरी खुशी ने ही खुदकुशी कर ली। मेरे अकेले रहने की वजह ये भी है कि मुझे झूठे लोगों से रिश्ता तोड़ने में डर नहीं लगता। वहाँ पर शांत रहना ही समझदारी है, जहाँ पर सब खुद को समझदार समझ रहे हों। बनावटी रिश्तों से ज़्यादा सुकून देता है अकेलापन। पता नहीं होश में हूँ या बेहोश हूँ मैं, पर बहुत कुछ समझकर खामोश हूँ मैं। एक समय के बाद जिंदगी में किसी से कोई शिकायत नहीं रहती। दबे होठों को बनाया है सहारा अपना, सुना है कम बोलने से बहुत कुछ सुलझ जाता है। आप मगरूर क्यों समझते हो मुझे कम बोलने की आदत है। सफ़र शुरू कर दिया है मैंने, बहुत जल्द सबसे दूर चला जाऊंगा। कभी कभी मन करता है एकदम से अकेला हो जाऊं, फिर याद आता है कि मैं तो पहले से ही अकेला हूं। एक हद तक दर्द सहने के बाद इंसान खामोश हो जाता है और फिर ना किसी से शिकायत करता है, ना किसी से कोई उम्मीद रखता है। सूखे पत्ते की तरह थे हम, किसी ने समेटा भी तो सिर्फ जलाने के लिए। बहुत अंदर तक तबाह कर देते हैं वो अश्क जो आँखों से गिर नहीं पाते। हंसकर दर्द छुपाने का हुनर मशहूर था मेरा, पर कोई हुनर काम न आया जब तेरा नाम आया। दिलों में खोट जुबां से प्यार करते हैं, बहुत से लोग दुनिया में बस यही व्यापार करते हैं। चुप हो तो पत्थर ना समझ मुझे, दिल पे असर हुआ है किसी अपने की बात का। बहुत देर तक बात हुई तुमसे कल तुम्हारे चले जाने के बाद। तेरे जाने के बाद लोगों ने हंस हंस कर खैरियत पूछी मेरी। खुद ही रोए और खुद ही चुप हो गए, ये सोच कर कि कोई अपना होता तो रोने ना देता। सूखे पत्ते की तरह थे हम, किसी ने समेटा भी तो सिर्फ जलाने के लिए। जो नसीब में ना लिखा हो वो रोने से भी नहीं मिलता। मेरी खामोशी से किसी को कोई फर्क नहीं पड़ता, और शिकायत में दो लफ्ज कह दूं तो वो चुभ जाते हैं। जो इंसान हमेशा खामोश रहता है वो अपनी खामोशी में भी सब कुछ कह जाता है। समझने वाले तो खामोशी भी समझ लेते हैं, ना समझने वाले जज्बातों का भी मजाक बना देते हैं। जिन्हें आपको गलत ही समझना है ना, वो लोग आपके मौन का भी गलत मतलब निकाल ही लेंगे। खामोशी बहुत अच्छी है, कई रिश्तों की आबरू ढक लेती है। खामोशी को चुना है अब बाकी सफ़र के लिए। अब अल्फाजों को जाया करना हमें अच्छा नहीं लगता। मेरे चुप रहने से नाराज़ ना हुआ करो, गहरा समंदर हमेशा खामोश रहता है। वो दर्द बहुत ही अलग होता है जिस दर्द को बांटने के लिए कोई भी नहीं होता। रिश्ते सजोने के लिए मैं हमेशा ही झुकता रहा और लोग इसे मेरी औकात समझ बैठे।